डेस्कटॉप में रैम कैसे इंस्टॉल करते हैं वो बता रहे हैं। ये डेस्कटॉप मदरबोर्ड हो गया और ये डेस्कटॉप रैम हो गया। इसको इसमें लगाते कैसे, इंस्टॉल कैसे करते हैं डेस्कटॉप रैम को बता रहे हैं। ये रैम का स्लॉट है, इसमें 2 स्लॉट दिया है। इसका लॉक होता है, इसको इधर स्लाइड करेंगे तो खुल जाएगा, इधर स्लाइड करेंगे तो खुल जाएगा। बस ये लॉक खुल गया। अब डुअल चैनल में सेकंड स्लॉट में रैम को लगाते हैं, इसलिए एक रैम लगा रहे हैं तो सेकंड स्लॉट में लगाएंगे। ऐसे कट मिला के, इधर का कट और इधर का कट दोनों को मिला के, इधर कम है उधर कम, जिधर ज्यादा उधर ज्यादा मिला के ऐसे इधर से प्रेस करेंगे और इधर से भी प्रेस करेंगे। दोनों साइड से जोर से प्रेस करेंगे तो आवाज करता कट और ये लॉक लग जाता है। ऐसे ही सब रैम को इंस्टॉल करते हैं डेस्कटॉप।